छिंदवाड़ा कफ सिरप कांड में बड़ा एक्शन लिया गया है। बड़ी खबर है, मामले में दवा कंपनी मालिक को गिरफ्तार किया गया है। कंपनी का मालिक चेन्नई में अरेस्ट किया गया। कफ सिरप पीने से 20 बच्चों की मौत हुई है। बड़ी खबर है, मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में जहरीले कफ सिरप के सेवन से 20 बच्चों की दुखद मौत मामले में पुलिस ने अब एक बड़ा एक्शन लिया है। इस गंभीर मामले में मध्य प्रदेश पुलिस ने तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई से कफ सिरप मेकिंग कंपनी श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स के मालिक रेगनाथन गोविंदन को गिरफ्तार किया है। इस कफ सिरप में 40.2% डाईएथिलीन ग्लाइकॉल पाया गया था, जो एक जहरीला रसायन है और किडनी फेल होने का एक प्रमुख कारण यह बनता है। मध्य प्रदेश सरकार ने इस पूरे मामले की गहन जांच के लिए एक विशेष जांच दल यानी कि एसआईटी का गठन किया है। एसआईटी को इस बात की जांच का जिम्मा भी सौंपा गया कि आखिर कैसे इतनी बड़ी मात्रा में जहरीला कफ सिरप बाजार में पहुंचा और इसकी आपूर्ति श्रृंखला में कहां चूक हुई है, क्योंकि छिंदवाड़ा पुलिस ने भी रंगनाथन की गिरफ्तारी के लिए 20,000 रुपए का इनाम भी घोषित किया था। उसकी तलाश में लगातार मध्य प्रदेश पुलिस की एक विशेष टीम तमिलनाडु में कई दिनों तक डेरा डाले रही थी और अंततः यानी कि चेन्नई में उसे धर दबोचा गया है। श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित इस कफ सिरप को बच्चों के लिए सामान्य सर्दी खांसी के इलाज के रूप में बेचा जा रहा था, लेकिन इसकी जहरीली संरचना ने मासूम बच्चों की जान ले ली। डाईएथिलीन ग्लाइकॉल एक ऐसा रसायन है जिसका उपयोग औद्योगिक कार्यों में किया जाता है और यह मानव शरीर के लिए अत्यंत हानिकारक है। बड़ी खबर है, 20 बच्चों की मौत हो जाना बेहद गंभीर मामला। सिर्फ सिरप पिलाने से, एक कप सिरप कोई माता पिता अपने बच्चों को पिलाता है और उसके बाद देखा जाता है कि बच्चों की किडनी फेल होने लगती है और 20 बच्चों की मौत की खबर सामने आती है। एक जहरीला कप सिरप केस में हालांकि फिलहाल एक बड़ा एक्शन यहां पर लिया गया है। कंपनी मालिक को पुलिस ने चेन्नई से गिरफ्तार कर लिया है। राजस्थान और मध्य प्रदेश में बच्चों की मौत हुई है, 20 से ज्यादा मासूम बच्चों की मौत हुई है। बड़ी खबर आप तो ऐसी खबर पर हम अधिक जानकारी लेंगे। मध्य प्रदेश के ब्यूरो चीफ रामस्वरूप शर्मा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रामस्वरूप, एक बड़ी खबर आती है कि कफ सिरप में जो कंपनी का मालिक है उसको गिरफ्तार किया गया चेन्नई से, लेकिन सवाल यह भी उठता है कि काफी वक्त लग गया इस मालिक को गिरफ्तार करने में, क्या कुछ कहेंगे? बिल्कुल, देखिए मैं आपको बता दूं कि देर रात कंपनी के मालिक रंगनाथन को गिरफ्तार किया गया है और उसके ऊपर न केवल गिरफ्तारी के लिए एक एसआईटी गठित की गई थी, बल्कि मध्य प्रदेश पुलिस ने 20,000 रुपए का इनाम भी उसके ऊपर घोषित किया था। और इसी कार्रवाई के चलते एसआईटी ने भी इस पूरे मामले में अपना एक महत्वपूर्ण दखल दिया है और भी इसमें कितने सारे लोग जिम्मेदार हो सकते हैं, एसआईटी अभी उन बिंदुओं पर जांच कर रही है। सबसे बड़ी बात यह है शिवांगी के इस पूरे मामले में अब तक जो आंकड़ा है मौत का वो 23 तक पहुंच गया है। 23 बच्चे इस दवा के पीने से अब तक काल के गाल में समा चुके हैं। और अगर हम मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल या मध्य प्रदेश के दूसरे इलाकों की बात करें तो इस कफ सिरप को लेकर हर जगह खौफजदा स्थिति जो है वो देखने को मिल रही है। हर जगह जो दवा स्टोरों पर अब इस मेडिकल की दुकानों पर इस दवा को सर्च किया जा रहा है और कहीं ना कहीं इस दवा की जो बिक्री है वो कहीं दूर दराज किसी ग्रामीण या किसी शहरी इलाके में कोई मेडिकल दवा की दुकान से कोई ना खरीदे, कोई ना बेचे। प्रदेश सरकार का ध्यान इस ओर भी है। इस पूरे मामले को लेकर एक तरह का मध्य प्रदेश में अलर्ट भी जारी किया गया है। सबसे बड़ी बात यह है कि इस पूरे मामले का एक जो मुख्य व्यक्ति था परासिया में, जिसने ये प्रेस्क्रिप्शन लिखा था, जिसने दवा को प्रेस्क्राइब किया था, डॉक्टर प्रवीण सोनी, उसे गिरफ्तार किया गया था और बीते कल उसकी जो जमानत है वो छिंदवाड़ा जिला कोर्ट से निरस्त कर दी गई है। और इस मामले में न केवल प्रवीण सोनी को बल्कि उसकी पत्नी को भी गिरफ्तार किया गया था, क्योंकि वो दवाओं को लिखते थे और सरकारी वो डॉक्टर थे, लेकिन छुट्टी पर रहकर वो अपने क्लिनिक को चलाते थे और उसी दौरान उस दवा को प्रिस्क्राइब करते थे। तो प्रवीण सोनी को इस मामले में प्रथम दोषी माना था और उसे गिरफ्तार किया था। और इसी मामले में उनकी जो पत्नी है उनको भी सह आरोपी माना गया है, क्योंकि उनका अपना एक मेडिकल था और उस मेडिकल का नाम था अपना मेडिकल स्टोर, जहां से इन दवाओं को खरीदा गया था और बेचा गया था। तो इस मामले में पहली जो गिरफ्तारी हुई थी वो प्रवीण सोनी की और उनकी पत्नी की हुई थी और अब रंगनाथन जो इस दवा कंपनी के मालिक हैं, बिल्कुल रामस्वरूप, लिखने वाला जो डॉक्टर है उसको भी गिरफ्तार किया गया, लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा आरोपी वही है जो कंपनी का मालिक है जहां से ये दवाई बनाई गई। और सबसे बड़ा सवाल ये भी उठता है कि प्राइवेट मेडिकल स्टोर्स पर तो ये दवा पहुंचती है, लेकिन सरकारी स्टोर्स पर भी ये दवा कैसे पहुंच जाती, क्यों जांच नहीं की जाती है, ये भी एक बड़ा विषय और एक बड़ा सवाल बना हुआ है। फिलहाल रामस्वरूप, तमाम जानकारी साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।